दोस्तों ये सन्नी का टेबल फैन है, ये बहुत पुराना है दोस्तों। ये बहुत तेज चलता है, हाई ग्रेड सन्नी है दोस्तों। आज हम इसका कनेक्शन करके दिखाएंगे आपको, तो वीडियो को शुरू। तो दोस्तों हमने इसको खोल लिया है। दोस्तों ये जो आप वायर देख रहे हैं, ये पंखे की वायर है। ये तीन, जिसको मैं टच करके आपको हाथ में दिखा रहा हूँ, एक रेड दो ब्लू, ये दोस्तों सीधा पंख के मोटर से आई हुई है। और दोस्तों जो एक साइड से डली हुई है रेड ब्लू, वो दोस्तों डायरेक्ट सप्लाई का है मेन, जिसको सीधा बोर्ड से कनेक्ट करते हैं। तो आपको मैं कनेक्शन करके दिखा दूँ दोस्तों। ये पंखे की थी दोस्तों, कंडेंसर की अपन को लगा देना है इस बारे में, इस वाली सॉकेट में। और दोस्तों इसी में अपन लोगों को एक मेन सप्लाई दे देनी है। दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं, इसमें रेड वायर को कनेक्ट कर देना कंडेंसर में अच्छे तरीके से। दोस्तों मैं इसको अच्छे से टाइट कर देता हूँ। दोस्तों इसमें अपन लोगों को एक पंखे का भी रेड वायर ज्वाइन करना है, जो कि सीधा मोटर से आया है। दोस्तों इसमें एक कंडेंसर का, एक लाइट मेन सप्लाई का और एक पंखे का भी कनेक्शन कर वायर जोड़ देना है। और दोस्तों तीनों को इसमें अच्छे तरीके से ज्वाइंट कर देना है। आप चाहें तो सोल्डरिंग भी कर सकते हैं, मैं तो आपको वीडियो दिखाने के लिए वीडियो बना रहा हूँ। दोस्तों एक जो वायर लेनी है अपन लोग को, जो स्विच में से करनी है रेड, वो भी इसी में अपन लोग को ज्वाइन कर देनी है। मैंने ज्वाइन कर दिया। दोस्तों चलिए दूसरा वायर करते हैं। दूसरे वायर में हमने वायर लगा दी है। दोस्तों इसको अपन लोग पहले वाले जो सॉकेट दिख रहा है, इसमें कस देते हैं नट की हेल्प से। इसमें अच्छे से नट कस देंगे दोस्तों, इसका रहता है ये, इसमें डबल नट रहते हैं। दोस्तों इसको मैंने अच्छे से कस देना है, इस तरीके से आपको अच्छे से कस देना है, ताकि इसमें कोई स्पायरिंग वगैरह या लूजिंग ना रहे। दोस्तों हमने इसको लगा दिया है, देख सकते हैं आप पहले वाले वायर में। दोस्तों अब अपन लोग करना है तीसरा वाला कनेक्ट, स्पीड का रेगुलेटर से। तो उसमें मैंने येलो वायर लगाया है। दोस्तों इसको अपन को स्विच के दूसरे नट में लगा देना है, और जो अगला वाला रहेगा उसको इसके अगले में, तीसरे वाले में। दोस्तों इसको सिंपली फर्स्ट सेकंड थर्ड में लगा देना है, क्योंकि अभी अपन ने सेकंड को अच्छे से कस दिया है। जो तीसरा वाला वायर रहेगा दोस्तों, उसको अपन लोग खाली छोड़ देंगे। इसको हमने खाली छोड़ दिया है। और जो आखिरी वाला है, मैंने उसमें ब्लैक वायर लगा दिया है। तो दोस्तों आखिरी वाले को इधर अपन लोग स्विच में, जो रेगुलेटर का स्विच है, उसमें आखिरी वाले में कनेक्ट कर देना है। इसमें भी अच्छी तरीके से नट लगा देना है, ताकि कोई लूजिंग या स्पैरिंग वगैरह नहीं तो आपका तार जल भी सकता है। और दोस्तों जो मेन सप्लाई की एक वायर बची थी, उसको भी अपन लोग को इसमें लगा देना है, ताकि स्विच में करंट जा सके। दोस्तों ये मेन सप्लाई का था। इसको अपन लोग को अच्छे से लगा देना है। जो ब्लैक वायर है इसके साथ जॉइंट करके अच्छे से नट की हेल्प से कस देना है इसको। और जो पंखे का एक ब्लू वायर बचा था, उसको भी अपन लोग को इसमें लगा देना है। तो तीनों को मैंने अच्छे से कस दिया है। इसमें कोई लूजिंग नहीं है। अब मैं इसमें नट डाल देता हूँ, इस तरीके से अच्छे से कस देना है। काफ़ी छोटा नट है दोस्तों।
इसको अच्छे तरीके से कस दिया है दोस्तों। अब एक जो डायरेक्ट मोटर से आया था पंखे की, वो ब्लू वायर बच गया है। तो दोस्तों इसको अपन लोग को कैपेसिटर के साथ जोड़ देना है, केवल कैपेसिटर के साथ, ओनली कैपेसिटर के साथ सिंगल। और इसमें अपन लोग को टेपिंग कर देनी है अच्छी तरीके से। मैं इसको अच्छे से जोड़ देता हूँ। मैं अच्छे से जोड़ दिया इसको दोस्तों। अब इस पे अपन लोग टेप कर देते हैं ताकि कहीं शॉर्ट सर्किट या आपको झटके का डर ना रहे, नहीं तो आपको झटका भी लग सकता है। दोस्तों हमने इसकी टेपिंग कर दी है देखिए अच्छी तरीके से। अब मैं इसको कस देता हूँ, कस के आपको चला के दिखाता हूँ। दोस्तों मैंने इसको कस दिया है, ये देखिए प्लग भी लगा दिया है बोर्ड में, चटकनी चालू किया और दोस्तों ये चल रहा है। देखिए कितनी तेज चल रहा है, साथ में मूव भी कर रहा है। दोस्तों इस वीडियो को आप शेयर भी कर सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों कमेंट जरूर करें और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।